नमस्कार, आपने कभी न कभी इस सिरप का ज़रूर यूज़ किया होगा। इसका ऐड टीवी पर भी आता था। ये बेनाडेल कफ सिरप है। ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसमें कंपोज़िशन की अगर बात की जाए तो डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट इसमें कंपोज़िशन होता है। अगर इसके यूज़ की बात की जाए तो बलगम वाली खाँसी, सूखी खाँसी या हमारे गले में एंटी एलर्जिक रिएक्शन हो रही हो या फिर थ्रोट इरिटेशन हो रहा है, तब हम इस सिरप का यूज़ करते हैं। इसका एक मेजर साइड इफ़ेक्ट है कि इसको लेने के बाद नींद बहुत आती है।